जय श्री राम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप सबको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। जैसे कि आपको पता है कि मैं आजकल यूके में हूँ, यूनाइटेड किंगडम, और काफ़ी सारे लोग मिलते हैं। बहुत सारे लोगों ने इनविटेशन दिए हैं और मैं इमिग्रेशन से रिलेटेड काम के लिए भी आया था। और फिर सोचा कि अभी तो मैं स्कॉटलैंड जा रहा हूँ, तो सोचा आप लोगों को भी कुछ सुंदर सुंदर दृश्य दिखा सकूँ, जो भी मेरे से हो सकता है। जो मेरे मित्र, मेरे प्यारे प्यारे दोस्त यहाँ नहीं पहुँच सकते हैं, कम से कम उनको मैं अपने इन वीडियो के माध्यम से उनको दिखाऊं यहाँ पे क्या दृश्य है, कितना सुंदर मौसम है, बादल भी लगे हुए हैं और बहुत ही साफ़ सुथरा है। आप